फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल बी फिट हेल्दी एंड ब्यूटीफुल नेचुरली। वेल, आज हम बात करेंगे श्री श्री तत्वा के सीतोप्लादी चूर्ण के बारे में, विच इज़ अ वेरी गुड चूर्ण फॉर कफ एंड कोल्ड. इट्स अ नेचुरल प्रोडक्ट विच इज़ पार्ट ऑफ द आर्ट ऑफ लिविंग. श्री श्री तत्वा का प्रोडक्ट है ये, जो कि आर्ट ऑफ लिविंग फाउंडेशन का प्रोडक्ट है, यूनिट है श्री श्री रविशंकर जी की. जो श्री श्री तत्वा का जो सीतोप्लादी चूर्ण है, इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है. वैसे तो मार्केट में कई कंपनीज हैं, कई ब्रांड्स हैं, बट इट्स रियली अ वेरी इफेक्टिव एंड गुड because I have used this. That's why I'm saying it's very good for treating cough, खराब गला हो, टॉन्सिलाइटिस हो या क्रॉनिकल लो ग्रेड फीवर में ये बहुत उपयोगी है. बार बार इन्फेक्शन होता हो, एज इट बूस्ट द इम्यूनिटी सिस्टम एंड इट्स वेरी गुड टू ट्रीट द टाइफाइड. जिनको बार बार टाइफाइड हो जाता है, एक बार ट्रीट किया फिर दोबारा हो गया, फिर दोबारा हो गया, तो ऐसी समस्याओं से निजात पाने के लिए जो ये सीतोप्लादी चूर्ण है बहुत उपयोगी है. साथ के साथ क्रॉनिकल डिजीज लाइक ट्यूबरक्लोसिस इज ऑल्सो ट्रीटेड विद सीतोप्लादी चूर्ण. उसके साथ कई और भी दवाइयाँ होती हैं, बट इट्स रियली वेरी इफेक्टिव. बट आई एम नॉट सेइंग दैट कि आप सेल्फ मेडिकेशन पे जाएं, बिकॉज कोई भी चीज़, कोई भी दवा, कोई आयुर्वेदिक हो, एलोपैथिक हो, कुछ भी होम्योपैथिक हो, यू डू कंसल्ट योर डॉक्टर, ओनली देन यू टेक एनी मेडिसिन. आप ऑलरेडी किसी मेडिकेशन पे हैं तो आपको एक बार अपने वैद्य से अवश्य मिलना चाहिए. उसके बाद ही आप कोई भी ट्रीटमेंट स्टार्ट करें, कोई भी मेडिसिन लेनी स्टार्ट करें. इट्स जस्ट अ इंफॉर्मेशन. आप मात्र इस बेसिस पे कि किसी भी चैनल की बात हो, आप लेना शुरू ना कर दें. आप अपने डॉक्टर के पास जाएं, उनसे कंसल्ट करें. आप उसके बाद ही इस तरह की समस्याओं में, खासतौर पे ट्यूबरक्लोसिस इज़ रियली अ वेरी क्रॉनिकल डिजीज़. इट्स वेरी इन्फेक्शियस, कम्युनिकेबल है ये डिजीज़, एक से दूसरे को लग जाती है. तो प्लीज़ आप इसके बारे में डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, उसके बाद ही मेडिकेशन स्टार्ट करें. वेल, अच्छा, हम बात कर रहे थे कि ऐसे इसके इंग्रेडिएंट्स की अगर हम बात करें तो जो इसके मेन इंग्रेडिएंट्स हैं उसमें है पीपली, इलायची, दालचीनी और वाम सलोचना. दैट इज़ जो इनर वाइट लाइट पार्ट होता है बैम्बू ट्री का, वो इसमें यूज़ किया जाता है. सो इट्स अ वेरी गुड चूना फॉर दोज हु आर सफरिंग फ्रॉम कफ. खराब गला है रहता है जिनका, बार बार जिनको फीवर आता है, टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम है, उन सब के लिए ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है. आप इसको 1 से 2 ग्राम या मैक्सिमम 3 ग्राम तक आप इसे ले सकते हैं, या फिर आप अपने वैद्य से पता कर लें, सलाह ले लें कैसे लेना है, उसके बाद ही आप इसे लें. आप उसको खाने से बाद शहद के साथ ले सकते हैं. शहद में मिक्स करके जो दवाई होती है उसका एब्जॉर्प्शन अच्छा होता है और अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं. सो जो द कंटेनर विच आई एम हैविंग इन माई हैंड इज़ ऑफ 80 ग्राम एंड इट्स जो इसकी कीमत है दैट इज़ ऑफ 100 रुपीज़ एंड 80 ग्राम का है ये, 100 रुपीज़ है. एंड इफ़ यू वांट टू परचेज दिस ऑनलाइन देन you can click on the link which is provided in the description box. And thanks for watching the video. Bye bye. Don't forget to subscribe our channel and don't forget to share this video so that the person who is really in need can get helped by you. Thanks for watching. Bye bye.